बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं जो आपके सामने रेसिपी लाई हूँ वो चिकन पोटैटो ड्रम स्टिक है। इसके लिए चीज़ें दरकार हैं। मैंने 300 ग्राम कीमा मुर्गी का लिया है, 200 ग्राम आलू लिए, ये ब्रेड क्रम्स हैं, 2 चम्मच सोया सॉस, 2 चम्मच चिल्ली सॉस, ये 2 सब्ज़ मिर्चें, ये अदरक लहसुन का पेस्ट, ये सब्ज़ धनिया है थोड़ा सा, और 1 अदद प्याज लिया है, 2 अंडे, अनारदाना 1 चम्मच, सूखा धनिया 1 चम्मच, सुरख मिर्च 1 चम्मच, दरफल मिर्च आधा चम्मच, नमक 1 चम्मच, चाइनीज़ नमक आधा चम्मच, काली मिर्च आधा चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच। अब इसके अंदर मैं एक गिलास पानी का डालूंगी। अब मैं इसके अंदर ये जो कीमा है वो मैं डालूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कीमा और ये जो आलू रखे हुए हैं ये भी मैं डाल दूंगी। मैं इसको हल्की आंच पे रख के आलू और कीमा जो है ये अच्छी तरह गला लूँगी। ये सोया सॉस है वो भी मैं इसके अंदर अभी डाल दूँगी। चिल्ली सॉस है और ये सोया सॉस, ये दोनों मैं इसके अंदर भी डाल दूँगी। और थोड़ा सा आधा नमक, आधा चम्मच मैं पहले डाल दूँगी नमक इसके बाद। अब मैं इसको हल्की आंच पे गलने के लिए रख दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें नाज़रीन, हमारे आलू भी गल गए हैं और कीमा भी अभी गल गए हैं। अब मैं इनको 5 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें नाज़रीन, हमारे आलू और कीमा जो है गल गए हैं और अब ये तैयार हो गए हैं। अब मैं इसके 5 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दूँगी। जब तक ठंडे होने के बाद फिर ये देखें नाज़रीन, हमने जो आलू और कीमा गला के रखा था और ठंडा हो गया। अब मैं इसको चापर में डालने लगी हूँ। ये प्याज, सब्ज़ मिर्च, लहसुन, अदरक का पेस्ट और धनिया। और ये जो सारे मसाले हैं, सुरख मिर्च, हल्दी, गरम मसाला, काली मिर्च, नमक वगैरह, ये भी मैं अब इसमें डालूंगी। अब ये देखें हमारा सारा मसाला तैयार हो गया, मिक्स हो गया। अब मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें नाज़रीन, हमारा मसाला तैयार हो चुका है।
अब मैं इसको ऐसे थोड़ा सा हाथों पे घी लगाने, ऑयल लगा के ऐसे थोड़ा सा, फिर इसको ना बना के, ये मैंने स्टिक रखी हुई है, इन स्टिक को मैं इस तरह लगा के ये बना लूँगी। इस तरह बना के ऐसे मैंने इसी तरह अब मैं ये सारे ड्रम स्टिक जो हैं ये तैयार कर लूँगी। ये देखें नाजरीन, हमारे सारे ड्रम स्टिक तैयार हो गए हैं। देखें माशाल्लाह कितने अच्छे तैयार हुए हैं। अब मैं इनको एक एक करके ये अंडे में, सबसे पहले मैं इसको ऐसे करके अंडे में डिप करूँगी। अंडे में डिप करके फिर ये ब्रेड क्रम्स जो हैं ये इस तरह ऐसे कर लूँगी। इस तरह करके इधर मैं ये सारे इसी तरह कर दूँगी, बनाती जाऊँगी। पहले आपने इसको तरह अंडे में डिप करना है करके, फिर ये ब्रेड क्रम्स ऊपर ब्रेड क्रम्स लगा के अच्छी तरह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें नाजरीन, हमारे सारे ड्रम स्टिक तैयार हो चुके हैं और मैंने चूल्हे पे कढ़ाई चढ़ा दी है। अब मैं इसके अंदर ऑयल डालने लगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा डालना था ताकि ये ड्रम स्टिक हैं इसमें डिप हो जाए। अभी मैंने ऑयल डाला, जब तक ये ऑयल गर्म हो जाए तो फिर हम इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए हमारा ऑयल जो है गर्म हो गया है। अब मैं इसमें ये ड्रम स्टिक जो है रखूँगी। ऑयल को ज़्यादा गर्म भी नहीं करना। ये देखो, अब इसमें मैं दो रख के ना करना भी हल्की आँच पे मैं करूँगी ताकि ये अच्छी तरह पक जाए। अभी मैं इनको दूसरी तरफ से आँच मैंने हल्की कर दिया। ये देखो नाज़रीन, हमारे ये अभी तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आया है, यह कलर आया है। और मैं ये अब सारे इसी तरह, अब मैं ये सारे इसी तरह फ्राई कर लूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें नाज़रीन, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितने अच्छे ये तैयार हुए हैं। ये देखें कितने क्रिस्पी से हैं और ये बहुत ही आसान रेसिपी है और ये बहुत ही मज़े की बनती है। और ये देखें इसके साथ मैंने पुदीने की चटनी और केचप के साथ आप खा सकते हैं। और
हमारे मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें और लाइक किया करें और कमेंट्स भी दिया करें कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है। मेरी रेसिपी आप शुरू से लेकर आखिर तक देखा करें ताकि आपको सही तरह समझ आए और इसी तरह बनाया करें। ये बहुत ही आसान है रेसिपी है और बहुत ही मज़े की रेसिपी है। आप भी बनाएं और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।